अस्सलाम वालेकुम, कैसे जनाब? ठीक हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और आज आपके लिए प्रियस 2011 मॉडल 2015 की इंपोर्ट है, 2015 का नंबर है और इसका जो वेरिएंट है वो है जी टॉरिंग, ठीक है। और ये इस्लामाबाद नंबर में माइनर सी टैचिंग है साइडों में, सिर्फ वो भी गिनो यार 3 या 4 से पीस होंगे। बाकी अंदर से सारी गाड़ी पिन पैक है। इंजन, गेयर, सस्पेंशन, मैकेनिकल, बैटरियाँ, ABS 100% है। इस्लामाबाद नंबर में है, बायोमेट्रिक भी मौके पर है। टायर बिल्कुल ब्रांड न्यू इंस्टॉल हैं, अभी 10 से 12 दिन हुए हैं, ठीक है। आपको गाड़ी का रूम चेक कराता हूँ अंदर से, ये चेक करें, ये देखिए अंदर से रूम बिल्कुल साफ फ्रेश नया पड़ा है हर तरफ से, ठीक है। तो जो दोस्त हमारे इंटरेस्टेड हैं राब्ता कर लें। ये चेक करें, गाड़ी माशाल्लाह बिल्कुल साफ और नई है। एवरेज के हवाले से बात करें, आपको पता है हाइब्रिड गाड़ी है, बहुत अच्छी एवरेज है और इसकी 44 लाख डिमांड है। लोकेशन मुल्तान। तो जिस हमारे प्यारे दोस्त को गाड़ी चाहिए राब्ता कर लें इस्लामाबाद नंबर में।